Hello guys and welcome to Detailed Knowledge Goal where I provide official news of world. So China ने warship provide की है to Pakistan. Now it is very clear and simple to understand. Pakistan will definitely use this warship against India. And in this video we will know everything all about this. So let's start. So ये है द हिंदू का आर्टिकल. चाइना लॉन्चेस वॉरशिप फॉर पाकिस्तान नेवी. एंड इस वॉरशिप के लॉन्च ने चाइना एंड पाकिस्तान के डिफेंस टाइज का एक नया चैप्टर ओपन कर दिया है. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द कॉन्ट्रैक्ट. पाकिस्तान ने चाइना की शिप बिल्डिंग ट्रेडिंग कंपनी लिमिटेड CSTC के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था फॉर डिलीवरी ऑफ 2 टाइप 054 फ्रिगेट्स इन 2017 एंड 2019 में चाइना के ऑफिशियल्स ने मीडिया को यह रिपोर्ट दी कि वो 4 एडवांस्ड फ्रिगेट्स और यू कैन से वॉरशिप बिल्ड करेंगे फॉर पाकिस्तान नेवी. रिसेंटली पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी ने विजिट किया था चाइना फॉर अटेंडिंग सेकेंड स्ट्रेटेजिक डायलॉग विद चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर वांग यी. एंड ये सब हुआ था ऑन अगस्त 21 इन हेनान प्रोविंस ऑफ चाइना. स्ट्रेटेजिक डायलॉग के दौरान इस वॉरशिप का डिस्कशन भी किया गया था. एंड फर्स्ट वॉरशिप की लॉन्चिंग सेरेमनी हेल्ड हुई थी at Hudong Zonghua shipyard in Shanghai on Sunday. The most important topic of this news is this warship. आखिर इस warship की कैपेबिलिटी है क्या, इसको थोड़ा जानते हैं डिटेल में. फर्स्ट ऑफ ऑल ये टाइप 054 क्लास की warship है एंड ये इक्विप्ड है विद लेटेस्ट सरफेस सब सरफेस एंटी एयर वेपन्स एंड इट हैज ऑल्सो द कॉम्बैट मैनेजमेंट सिस्टम एंड सेंसर्स. नाउ ये जो वारशिप है टेक्नोलॉजिकली एक एडवांस्ड प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करेगी टू पाकिस्तान नेवी दैट विल make powerful the Pakistan Navy. So on this note I am ending this informative video. See you next time.